हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त टेक्निकल एंड गेमर आशीष बोल रहा हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपनी वॉल्यूम बटन से लॉक कैसे लगा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, तो सब्सक्राइब करें। तो हमको इस ऐप को डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर खोलना पड़ेगा। तो हम प्ले स्टोर खोलते हैं और फर्स्ट बार में सर्च करेंगे के नोट हमको सर्च करना है। हम सर्च कर लेंगे तो हमको ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड करना है। तो हम इसको हमको ये एप्लीकेशन ओपन करते हैं और इसको मैं पहले से डाउनलोड करके रखा है, तो हम इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पे हमको ये ऐसे करेंगे, हम इसको स्किप करते जाएंगे। तो सेटअप पासवर्ड ये कहेगा। आप जैसे ऊपर नीचे या 3, 2 बार ऊपर, 2 बार नीचे और 1 बार ऊपर, ऐसे आप जैसे मैं 2 लेता हूँ, 2 ले लिया। तो मैं कैसे भी अपनी वॉल्यूम बटन का ऊपर वाला लगा सकती हूँ या नीचे वाला। तो मैं अपनी वॉल्यूम बटन का लगा लेता हूँ ऊपर वाला। हमको ये सिलेक्ट क्वेश्चन बोलने को कहेगा, तो हम कोई भी सिलेक्ट क्वेश्चन कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे पपी लिख देता हूँ और सेटअप कर देता हूँ। हम ये यहाँ पे वॉल्यूम बटन की पैटर्न आपको मांगेगा, तो आपने जो पैटर्न रखा है वो कर दीजिए। तो मैंने ऊपर वाली 2 बार रखी थी, तो मैंने ऊपर 2 बार रख दी। हम इसको ऐप लॉक की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे हम इसको ओपन करेंगे तो हमको इनेबल करने के लिए बोलेगा। तो ये मेरा कहाँ गया, ये मेरा कैनोट ऑफ था, तो ये मैंने ओपन कर दिया और हम बैक चले जाएंगे। और यहाँ से हम किसी भी ऐप को लॉक कर सकते हैं। जैसे मैं कोई भी ऐप को लॉक कर लेता हूँ, जैसे मैं अपना MX प्लेयर लॉक करता हूँ, मैंने लॉक कर दिया। हम इसमें जाएंगे और स्क्रीन लॉक पर जाएंगे। स्क्रीन लॉक हमको ये करना पड़ेगा। हम चूज़ मेथड 1 करेंगे। स्क्रीन लॉक टैब्स भी हम चूज़ कर सकते हैं। बैक जाएंगे। ये हम सारा अपना सेटअप कर चुके हैं। तो अब मैं अपने फ़ोन को आपको लॉक करके दिखाता हूँ। देखिए, ये ऑन करूँगा, ये देखिए ये आ रहा है। हम इसको ऊपर वाली 2 बार टैप करेंगे जैसे हमने लॉक लगाया है। देखो, ये मैंने अपना लॉक खोल लिया जो मैंने लॉक लगाया था। थैंक यू दोस्तों आपका ये वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करें, तो सब्सक्राइब करें।